अस्सलाम वालेकुम जी जनाब। तमाम भरा शो करन जी माशाल्लाह मुर्गे ना, ठीक है। आप चेक करो जी माशाल्लाह मुर्गे ने, ठीक है। पठा नोएल पठा जनाब शो कराओ जी, अगले पठे ना शो कराओ, मुर्गियाँ ना शो कराओ, लाखियाँ ना कराओ, ठीक है। माशाल्लाह जी क्या बात है जी। शौक सारे केयर ना लाने पहली तो असील रखना हर बंदे ना कम भी नहीं है। असील बंदा होना चाहिए ना, तो मुर्गे असील बंदा रखना, ठीक है। मैदाना तुसा मुर्गे चाहिए खड़ने हो तो तुसा ने अंदर बर्दाश्त नहीं होनी, ठीक ना। आज मेरा पैगाम यही है कि पहले अपने अंदर बर्दाश्त करो तो फिर असील मुर्गे रखो, क्योंकि असील मुर्गे रखना सिर्फ बर्दाश्ती बंदे ना तो ख़ानदानी बंदे ना कम आ। तुसा की आजकल बड़ी आवाम लभसी जिस असील रखे, लेकिन आपे असील नहीं होने लगा, मैदान के अंदर अपना नक कटासी तो बाद लोगों भी गल्लां सुनसी। तो बकाया शौक शिकार जनाब होने रहने ज़िंदगी ने हिस्सा। माशाल्लाह ना लफ्ज़ लाजमी ऐड करना साड़ी वीडियो जड़ा जड़ा भरा तक रहा सारे की साड़ी तरफ सलाम है जनाब। आप पकड़ो जी पता ऐसे करो जी सारे पठियां वही कर मारो।